साउंड इफेक्ट एक ऐसी चीज़ है जो एक आपके नॉर्मल से वीडियो को बहुत ही एडवांस लेवल का बना देती है। ये बड़ी अच्छी बात आपको कही तो पता ही है, कोई भी यूट्यूबर हो साउंड इफेक्ट तो यूज़ करता ही है, जिससे हमारे आपका वीडियो बहुत ही इंजॉयबल और ऐसा लोगों को ध्यान खींचने में ज़्यादा मदद करता है। जैसे कि अगर आप साउंड इफेक्ट यूज़ करोगे तो लोग ज़्यादा वीडियो देखना चाहेंगे, क्योंकि बिना साउंड इफेक्ट के वीडियो जो रिटेंशन होता है, ताकि लोगों का देखने का टाइम वो इतना नहीं होता। बेकार है भाई। सिर्फ शॉर्ट या रील्स देख रहे हैं तो उनका जो देखने का समय है वो बहुत कम हो गया है। तो इसलिए आपके वीडियो में अगर साउंड इफेक्ट है तो आपका वीडियो बहुत ही बेहतर होगा है। आज से मैं एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट होंगे, जिसमें कि आपके वीडियो को और भी नेक्स्ट लेवल का बना देंगे। और ये बिल्कुल मैं कोई पेड कोर्स नहीं है, इसमें मैं एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूँ ताकि आपका भी वीडियो बहुत ही अच्छा नहीं तू समझा नहीं। और इसके लिए आपको बस मेरे को सब्सक्राइब और लाइक करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उस साउंड इफेक्ट मैं अभी आगे आपको बताऊंगा कि कौन कौन से हैं। आप सिर्फ कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे डाउनलोड भी करना है इसको। नंबर 1, अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, बैगन, नंबर 5, नंबर 6 और वो जो लाल वाला बटन है उस पे भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। एंड नंबर 7। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। आज की वीडियो में इतना ही और मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ताकि मुझे और भी वीडियो बनाने में मैं ज़्यादा वीडियो बनाऊं और ज़्यादा जल्दी बनाऊं। थैंक यू सो मच देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद।